एक जादुई जंगल में एक बहुत बड़ा कछुआ रहता था। नाम था घूमक्कू। वो इतना बड़ा था कि उसकी पीठ पर पूरा एक बगीचा था। गांव के बच्चे रोज उसकी पीठ पर चढ़ते और घूमक्कू उन्हें हवा में उड़ाते हुए पहाड़, झीलें और बादलों के ऊपर तक घुमाने ले जाता। वो जहां भी जाता, फूल खिल जाते और लोग मुस्कुरा उठते। घूमक्कू का एक नियम था, जो सच्चे दिल से हंसेगा वही मेरी पीठ पर सफर करेगा। एक दिन वो गायब हो गया। लोग उदास हो गए, लेकिन बच्चों ने हंसना नहीं छोड़ा और कहते हैं, जब भी कोई सच्चे दिल से हंसता है, घूमक्कू बादलों के पीछे से झांक कर देखता है।